हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे खर्राटों के बारे में। बहुत से लोगों को खर्राटों की समस्या होती है, जिनसे उनके साथ सोने वाले व्यक्ति को बहुत परेशानी होती है। दोस्तों, इसके कुछ कारण हैं जिसकी वजह से आपको खर्राटे आते हैं। अगर आपके गले के श्वास नली में सिकुड़न होती है तो आपको खर्राटे आते हैं, या फिर ऊपरी द्वार यानी नाक की नली में भी अगर सिकुड़न होती है तो आपको खर्राटे आते हैं। अगर आप लंबे समय तक एक ही तरह या एक ही करवट पे सोते हैं तो इसकी वजह से भी आपको खर्राटे आते हैं। दोस्तों, ठंडे मौसम के कारण भी खर्राटे आते हैं। अगर आप ठंडी चीज़ें खाना पसंद करते हैं या ठंडी चीज़ों का सेवन ज़्यादा करते हैं तो इस वजह से भी आपको खर्राटे आ सकते हैं। धूम्रपान करना और अल्कोहल लेने से भी आपको खर्राटे आते हैं। दोस्तों, ये तो थे कि खर्राटे आने के कारण, लेकिन इससे बचने के लिए कुछ उपाय हैं जिसका इस्तेमाल आप बहुत ही आसानी से कर सकते हैं और इससे छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, अगर आप एक ही तरह से लंबे समय तक सोते हैं तो अपने सोने का तरीका बदलें। ऐसा करने से आप खर्राटे से छुटकारा पाएंगे। दोस्तों, धूम्रपान ना करें या अल्कोहल का सेवन ना करें। ऐसा करने से भी आपकी श्वास नली में सिकुड़न आती है, जिसकी वजह से आपको खर्राटे आते हैं। अगर आप इसका सेवन करना छोड़ देंगे तो आपको ये परेशानी नहीं होगी। दोस्तों, रोजाना गर्म पानी पिएं। ऐसा करने से आपके गले की सिकुड़न नहीं होती, जिससे आप खर्राटे से बच सकते हैं। रोज सोने से पहले या दिन में 2 बार गर्म पानी से गरारे करें। ऐसा करने से आपकी श्वास नली साफ रहती है और इसमें सिकुड़न नहीं आती। दोस्तों, गर्म पानी में नमक डालकर दिन में करीब 2 या 3 बार गरारा करने से भी आपकी श्वास नलिकाएं साफ रहती हैं, जिसकी वजह से आपको खर्राटों से छुटकारा मिलता है। अगर आप रोजाना सुबह, शाम या फिर आप पूरे दिन में 4-5 चम्मच शहद खाते हैं और सोने से पहले 1 चम्मच शहद खाते हैं तो इससे आपकी श्वास नलिकाएं सही रहती हैं और साथ ही आप खर्राटे से छुटकारा भी पाते हैं। दोस्तों, अगर आपको बहुत परेशानी होती है तो आप लहसुन को सरसों के तेल में पकाकर अगर गले या फिर छाती में इसका मालिश करते हैं तो इससे आपको छुटकारा मिलता है। इसके लिए आपको सरसों के तेल में लहसुन की 4 से 5 कच्ची कलियों को छीलकर थोड़ा मोटा कूटकर तब तक पकाना है जब तक ये पूरी काली ना हो जाए। इसके बाद इस तेल को हल्का गर्म ही रहने पर छाती और गले में मालिश करें। ऐसा करने से आपकी श्वास नलिकाएं सिकुड़ती नहीं और तंदुरुस्त रहती है। साथ ही अगर आप ठंडे चीज़ों का सेवन ज़्यादा से ज़्यादा करते हैं तो इसका आप परहेज करें। आप ठंडी चीज़ों को ज़्यादा से ज़्यादा ना खाएं। कोशिश करें कि बिल्कुल भी ना खाएं। ऐसा करने से आपको खर्राटे से छुटकारा मिलता है। तो दोस्तों, ये थे कुछ ऐसे तरीके जो आप अपना के खर्राटों से छुटकारा पा सकते हैं। उम्मीद करती हूँ दोस्तों कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें। अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या फिर आप किसी परेशानी का हल ढूंढ रहे हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर सकते हैं। दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम फिर मिलेंगे आपकी प्रॉब्लम हमारे सॉल्यूशन के साथ। मैं आऊँगी रोजाना नए नए घरेलू उपचारों के साथ, जिससे आप अपनी परेशानियों से छुटकारा पा सकते हैं। तब तक के लिए फिट रहें, हेल्दी रहें, खुश रहें। थैंक यू। बाय।